दोस्तों, अल्लाह के रसूल के वक्त में अरब में एक पहलवान था जिसका नाम रुकाना पहलवान था, जो कि बहुत ताकतवर था और उसके बारे में ये कहा जाता था कि वो 1000 आदमियों से एक साथ लड़ सकता है। अल्लाह के रसूल ने इसको इस्लाम की दावत दी तो रुकाना कहने लगा कि अल्लाह के रसूल, मैं तो एक अनपढ़ हूँ जिसे कुश्ती के अलावा और कुछ नहीं आता है। अगर आप मुझे कुश्ती में शिकस्त दे देंगे तो मैं आपका दीन कबूल कर लूंगा। रसूल अल्लाह ने उसकी बात मान ली। पहले मुकाबले में अल्लाह के रसूल ने उसे एक हाथ से उठाकर पटक दिया। रुकाना को अपनी हार पर भरोसा ना हुआ। उसने कहा कि एक बार फिर से मैदान में आ जाएं। अल्लाह के रसूल राजी हो गए और दूसरी मर्तबा भी रुकाना को शिकस्त हुई। इसके बाद रुकाना कहने लगा कि ये कोई और ही ताकत है जो आपके अंदर है, जो मुझे शिकस्त दे रही है। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मैं तुझे उसी चीज की दावत दे रहा हूँ। और रुकाना ने इस्लाम कबूल कर लिया और जिंदगी भर अल्लाह के रसूल का वफादार रहा।